मुन्ना और उसकी माँ मिलकर आम का पेड़ लगाते हैं। बहुत मेहनत के बाद पेड़ बढ़ता है। जब आम पक जाते हैं तो दोनों मजे से खाते हैं। तभी अचानक रेड बुल आ जाता है और पेड़ पर कब्जा करने लगता है। यह जालिम गाय को गिराकर खत्म कर देता है। मुन्ना गुस्से में उससे टकरा जाता है, मगर रेड बुल उसे छोड़कर चला जाता है। मुन्ना रोता है, फिर वहां से भागकर गांव के जिम में शामिल होता है। हौसला और मेहनत से दिन रात लगाता है। देखते ही देखते वह एक मजबूत और ताकतवर बुल बन जाता है। माँ का बदला लेने का वक्त आ चुका। मुन्ना रेड बुल से मुकाबला करता है और आखिरकार उसे शिकस्त देकर गिरा देता है। अरे ये क्या दोस्तों, आपने अब तक इस बेटे के लिए एक लाइक नहीं किया?